हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं सभी? सो आज हम लोग रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्लास 9th आईसीएसई बोर्ड का सेकेंड लेक्चर रिकॉर्ड करने वाले हैं, ठीक है? और इसमें विल डिस्कस अबाउट इमेज फॉर्मेशन ऑन अ प्लेन मिरर। ओके, सो बिकॉज इन द लास्ट लेक्चर वी हैव ऑलरेडी कंप्लीटेड हाउ दिस लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन इज वर्किंग एंड हाउ इमेज इज फॉर्मिंग, हाउ दिस इंसिडेंट एंगल एंड रिफ्लेक्टेड एंगल एंड सो स्टूडेंट प्लीज टू अंडरस्टैंड दैट वेन एवर वी हैव रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट इज अकरिंग एट एनी मिरर, ओके, और एट एनी सर्फेस, दैट लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन मस्ट बी फॉलोड। ओके, सो लॉज लॉज मीन्स वॉट? लॉ इज समथिंग दैट इज यूनिवर्सल। लॉट इज लॉज आर नॉट मेड फॉर एनी पर्टिकुलर इंस्टेंसेज और एनी पर्टिकुलर इंसिडेंट। ओके, सो सिंस इट इज अ लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन, सो इट विल बी एक्सेप्टेड यूनिवर्सली। सो एट एवरी पॉइंट वेन एवर देर इज अ रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट, ओके, दिस लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट विल बी इम्प्लीमेंटेड। ओके, सो सी अ न्यू टर्म इज कमिंग हियर। ओके, वी हैव डिस्कस्ड अबाउट रिफ्लेक्शन बट वी हैव नॉट डिस्कस्ड अबाउट दिस इमेज फॉर्मेशन और वॉट इज दिस इमेज इज। ओके, सो आई टेक एन एग्जाम्पल एंड देन गो फॉर इमेजेस। लाइक बेसिकली इन रियल लाइफ यू विल हैव टू काइंड ऑफ इमेज। ओके, वन इमेज इज एक्चुअली दैट कैन बी टेकन ऑन अ स्क्रीन, ओके, एंड द वन व्हिच कैन नॉट बी यू नो टेकन ऑन अ स्क्रीन। सो हाउ विल अंडरस्टैंड दिस स्क्रीन कॉन्सेप्ट? स्क्रीन मीन्स वॉट? यू नो प्रीवियसली वेन वी हैव दिस कैमरा यूजिंग दिस फिल्म एंड ऑल, ओके, नाउ डेज वी हैव दिस स्मार्टफोन्स एंड दिस मेगा पिक्सल कॉन्सेप्ट कैमराज, ओके, बट इनिशियली वी यूज टू हैव दोज कैमराज इन विच द फिल्म आर यू नो सो द शटर ऑफ द कैमरा इट इट एक्सपोज टू सो इट इज रिमूव्ड एंड the film is exposed to the light and so there is you know like some chemical reaction and image is formed. Okay, so whatever we are looking at, whatever we are able to see in this universe, it is because of that image. Actually, the image of that object is actually forming on your retina and then you are able to see those images. Okay, so what kind of images are there? Like, is there any kinds of image? Okay, so yes, of course we have two kinds of image, right? Okay, so images are of two kinds. Images are of two kinds. One is virtual image and a real image. Okay, so we have two kinds of image. One is virtual image, another is real image. So first we try to understand the difference between them and then we'll understand how this plane mirror or any mirror forms an image and how this image is actually a virtual image or a real image. So as you already know, right, we have few differences between them. So virtual image is what? So for image formation, at least we need 2 rays. We'll discuss about it. Okay, so the reflected rays actually are not intersecting the reflected rays are intersecting virtually, you may say, not really. So reflected rays are intersecting virtually, not really. So we'll discuss about it, what is this statement is all about. And here reflected rays intersect in real, okay, or the real rays intersect each other, or real rays intersects each other. This is point number one. Okay, again we have this point number two. So can we obtain this virtual image on the screen? No,
और यू कैन से कैन नॉट बी ऑब्टेंड ऑन स्क्रीन एंड हियर यस इट कैन बी ऑब्टेंड ऑन स्क्रीन. ओके, व्हाट व्हाट डिफरेंस विल डिस्कस. ओके, the third one. So this is like the third difference could be what? Virtual images are always erect, always erect. Okay, and this is always inverted. Okay, so we'll discuss about the nature of this real and virtual images, right? So real images can be obtained on the screen. The virtual images cannot be obtained on the screen. Okay, real image, actually the real light of real reflected rays, they intersect, but these are not real lights. They are basically virtual lights. Basically they are producers. It looks like it is intersecting each other, but it's not actually. And virtual images are always erect. Ye hamesha seedha hota hai. And these real images are always inverted. Okay. So if you want more differences, we'll have to understand this real and virtual image formation, then we'll get, like for example, like virtual, the magnification is always negative for this real images. How it is negative, so we'll discuss about it. Okay, so for now what we have understood is, so now we have to discuss about image formation, how this image is forming. Okay, so first we'll discuss about this one plane mirror, then we'll discuss about two plane mirror, then we'll discuss about two plane mirrors and different positions, then we'll discuss about spherical mirrors, and then we'll come to mirror equations and all. So that is the entire chapter synopsis. Okay, so let's start with image formation by a plane mirror. Okay, and I want you to understand each and everything very precisely. Okay, and if you find any difficulty, just let me know. Okay, because in the higher grades, when I teach these higher grade students, what I observe is they have not actually understood the basic concepts of this reflection in the 9th and 10th grades, and that's why they are not able to do these new questions. Okay, so please don't repeat those mistakes. Try to understand how this image is actually forming. Okay, so as I have already told you, we have, let's take one mirror here, a plane mirror. This is M. It is a plane mirror. Okay, and we'll have image. So this is case number one. Okay, so image formation of a point object. Okay, so the very first thing that we'll start is how image is formed for a point object. So when I say an object, okay, so this object may be a luminous object or it may be a non-luminous object. Okay, the only difference is that the luminous object will have their own lights. For example, a candle lenge yahan pe, and this non-luminous object, they don't have any light. They will reflect light which is coming from some other sources. Okay, so I am just taking this point P. Since this is point P, or I'll take it as an object, so take it as point O. So let's suppose that is a point O, and let's suppose a ball is here. So light will go in all directions. So how many light rays will be there? Infinite number of light rays. So from one object, when you say object for optics, like for this chapter, it means it is having infinite number of light rays. Out of that infinite number of rays, we'll take few rays to make what? Image. Okay, so first I'll take one ray
एंड यू ऑलरेडी नो दैट इफ द लाइट इज इंसिडेंट, ओके लेट सपोज दिस इज अ मिरर एम, ओके एंड दिस इज इंसिडेंट रे एंड द एंगल बिटवीन सरफेस एंड दिस इंसिडेंट रे इज 90 डिग्री. सी व्हाट आई एम सेइंग, सो एंगल बिटवीन ओके इंसिडेंट रे एंड सो आई एम जस्ट टॉकिंग अबाउट एंगल, एंगल बिटवीन इंसिडेंट रे एंड प्लेन मिरर इज बेसिकली हाउ मच 90 डिग्री, दैट इज एंगल आई मस्ट बी इक्वल टू जीरो. सो एंगल आई इज वॉट द एंगल बिटवीन नॉर्मल एंड इंसिडेंट. ओके सो नाउ दिस इज इंसिडेंट रे, द लाइट इज कमिंग. सिंस इट इज परपेंडिकुलर टू द प्लेन ऑफ रिफ्लेक्शन ऑफ द मिरर सो इट विल रिट्रेस दिस पाथ. ओके सो बेसिकली दिस लाइट इज ऑलरेडी रिफ्लेक्टेड फ्रॉम दिस पॉइंट. ओके बट वेन ऑब्जर्वर ऑब्जर्व फ्रॉम दिस पॉइंट इट सीम्स लाइक लाइट इज कमिंग फ्रॉम समवेयर हियर. सो व्हाट विल डू, विल जस्ट प्रोड्यूस दैट लाइट इन अ बैकवर्ड डायरेक्शन. है ना, हो क्या रहा है, समझ में आ रहा. देखो यहां से एक लाइट रे 90 डिग्री पे यहां पे गया और ये उसी पाथ को रिट्रेस करके वापस आ गया. क्यों, क्योंकि जब एंगल आई होता है हमारा 0 डिग्री सो एंगल आर भी हमारा हो जाएगा कितना, 0 डिग्री. सो लाइट जैसे जाएगा वैसे ही आ जाएगा. सो इंसिडेंट रे, नॉर्मल एंड रिफ्लेक्टेड रे, ये तीनों हमारे लिए क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे. सो यहां से अगर तुम इसे ऑब्जर्व करोगे तो तुम्हें लगेगा कि वह लाइट रे उधर कहीं पीछे से आ रहा है. सो ये हमने ले लिया रे नंबर वन. ओके नाउ सिंस वी ऑलरेडी नो दैट वी हैव सो मेनी रेज, यस और नो, इनफिनाइट नंबर ऑफ रेज वी हैव, सो वी विल टेक वन मोर रे. दिस इज रे नंबर टू. ओके दिस इज इंसिडेंट रे नंबर टू. नाउ एज यू नो, जैसे ही यहां पे हमारा ये आया, दिस पॉइंट इज व्हाट, पॉइंट ऑफ इंसिडेंस. ओके एंड दिस एट दिस पॉइंट ऑफ इंसिडेंस हम लोग क्या करेंगे, हम लोग एक नॉर्मल को ड्रॉ करेंगे. किसको ड्रॉ करेंगे, एक नॉर्मल को ड्रॉ करेंगे. एंड नाउ विल टेक दिस एंगल एज इंसिडेंट एंगल. ओके सो दिस इज आई, लेट्स सपोज दिस इज आई टू, एंगल टू. जैसे ही हमें एंगल टू मिलेगा हमें पता है ये लाइट क्या होगा, रिफ्लेक्ट होगा यहां से. कितने डिग्री एंगल पर रिफ्लेक्ट होगा, सो द सेम एंगल जो कि हमारा आई टू है वो हो जाएगा हमारा एंगल आर टू, सच दैट एंगल आई टू मस्ट बी इक्वल टू एंगल आर टू अकॉर्डिंग टू लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन. ठीक है सो ये हो गया हमारा रिफ्लेक्टेड रे, सेकेंड रिफ्लेक्टेड रे है इसलिए हम लोग आर टू ले लिए. ये वन है इसलिए इसको वन वन ले लेते हैं और ये टू है इसलिए सबको टू ले लेते हैं. आप मुझे एक बात बताओ, क्या ये लाइट जब आगे जाएगा, ठीक है ये भी लाइट आगे जाएगा चूंकि ये रिफ्लेक्ट होके आ रहा है ना, ये लाइट इधर जाएगा और ये लाइट जो है और इधर आएगा, यू टेल मी क्या ये दोनों लाइट कभी मिलेंगे, नहीं. तो जब कोई लाइट रियल में नहीं मिलता है, ठीक है, तो वो हमें वर्चुअल में मिलता हुआ दिखता है. ओके सो जब हम मिरर में देखेंगे तो हमें ऐसा लगेगा कि ये जो लाइट है जब हम इसको पीछे की तरफ प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है, सो हमें ऐसा लगेगा कि ये लाइट कहीं यहां से आ रहा है. ओके एंड एज यू ऑलरेडी नो कि मिरर से लेके और ऑब्जेक्ट के डिस्टेंस को हम लोग क्या बोलते हैं, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, और मिरर से लेके और इमेज के डिस्टेंस को क्या बोलते हैं हम लोग, इमेज डिस्टेंस. ठीक है सो यहां पे आपका अगर आप मेजर करोगे सो यू इज इक्वल टू वी आएगा, क्योंकि प्लेन मिरर में जितना इमेज डिस्टेंस होता है उतना ही ऑब्जेक्ट डिस्टेंस होता है. ओके आप मेजर करोगे, आपका एक एक्सपेरिमेंट भी है, इमेज डिस्टेंस इज इक्वल टू
ऑब्जेक्ट डिस्टेंस. सो वन एक्सपेरिमेंट ऑल्सो वी हैव टू डिस्कस. ओके, फॉर दिस वेरिफिकेशन ऑफ फर्स्ट लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन या फिर इमेज फॉर्मेशन बाय द प्लेन मिरर्स. ओके, सो दिस डिस्टेंस मस्ट बी इक्वल टू दिस डायरेक्शन डिस्टेंस. सो व्हाट आर द इंफॉर्मेशन वी हैव अबाउट दिस इमेजेस. सो फॉर प्लेन मिरर इमेजेस प्लीज रिमेंबर ऑलवेज. ओके, फर्स्ट इट विल ऑलवेज बी वर्चुअल. द साइज विल बी इक्वल साइज, इक्वल इन साइज. दीज आर द प्रॉपर्टीज ऑफ इमेज फाउंड बाई प्लेन मिरर. द थर्ड वन इज ऑब्जेक्ट डिस्टेंस. ऑब्जेक्ट डिस्टेंस मस्ट बी इक्वल टू इमेज डिस्टेंस. इसका मतलब क्या हो गया, जितने दूरी पे ऑब्जेक्ट होगा मिरर से उतने ही दूरी पे हमारा क्या होगा, इमेज भी फॉर्म करेगा. ठीक है, अगर इसका मैग्निफिकेशन लेंगे, मैग्निफिकेशन होता है हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट अपॉन हाइट ऑफ सॉरी हाइट ऑफ इमेज अपॉन हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट. ये हमेशा आपका वन आएगा और पॉजिटिव आएगा. क्यों? क्योंकि अगर हम लोग अभी करेंगे बात हम लोग, ठीक है, ये हमेशा याद रखना कि जो उसका मैग्निफिकेशन आएगा वो हमेशा ही वन आएगा प्लेन मिरर का, जब कोई इमेज हमारा फॉर्म करेगा इस तरीके से. ठीक है, फॉर वन इमेज, बिकॉज हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट इज विल ऑलवेज बी इक्वल टू हाइट ऑफ इमेज. सिंस हमने सिर्फ पॉइंट ऑब्जेक्ट का बात किया है, सो यहाँ पे हम लोग हाइट नहीं ले पाएंगे. अगर हम लोग यहाँ पे कोई अगर एक्सिस लेते, यहां से अगर ये इमेज लेते, तो उधर भी हमारा जो हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट जितना होता वो हाइट ऑफ इमेज के बराबर आता. और कोई चीज जो हम लोग भूल रहे हो इसमें? सो हाउ मेनी रेज वी नीड टू फॉर्म एन इमेज. सो प्लीज राइट विद अ स्टार पॉइंट फॉर इमेज फॉर्मेशन. फॉर इमेज फॉर्मेशन वी नीड एट लीस्ट टू रेज. हाउ मेनी रेज वी नीड एट लीस्ट टू रेज. ठीक है, दो रेज के बिना हम लोग इमेज नहीं बना सकते. ठीक है, तो ये यहां तक तो हुआ एक पॉइंट ऑब्जेक्ट की वजह से आपने क्या किया, इमेज को फॉर्म किया एक पॉइंट की वजह से. और आपको पता है कि जब एक से ज्यादा पॉइंट आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो वो एक वन डायमेंशनल स्ट्रक्चर बना देगा, है ना, या फिर एक लीनियर ऑब्जेक्ट को बना देगा. ठीक है, सो पॉइंट ऑब्जेक्ट की जगह अब हम लोग सेकेंड केस ले लेते हैं, दैट इज इमेज फॉर्मेशन और इमेज फॉर्मेशन ऑफ अ लीनियर ऑब्जेक्ट. ओके, क्या करते हैं हम लोग, एक लीनियर ऑब्जेक्ट का बात करते हैं. ओके, या वन डायमेंशनल ऑब्जेक्ट की बात करते हैं, वन डायमेंशनल ऑब्जेक्ट. वन डायमेंशनल का क्या मतलब हुआ, देखो पहले हम लोग क्या करते हैं, फिर से वही काम करेंगे. एक क्या करेंगे, पहले एक मिरर फॉर्म कर लेते हैं, ठीक. और मिरर में तो आप जान ही रहे हो कि हमें दिखाना होता है कि ये वन साइड से क्या क्या हुआ है, पेंट किया हुआ है. ठीक है, पहले सिल्वर कोटिंग करके फिर पेंट करते हैं. और ये जो हमारा है, ये हमारा रिफ्लेक्टिव सरफेस है. कैसा सरफेस है, रिफ्लेक्टिव सरफेस. ठीक है, यहां हम लोग क्या करेंगे, कुछ भी ले लो आप, सीधा भी ले सकते हो. देखो कई बुक में आपको ऐसे देगा ऑब्जेक्ट, पहले ऐसे से बना लेते हैं, ठीक है, फिर हम लोग उसको इन्वर्ट कर लेंगे. ठीक है, क्योंकि ना स्टार्टिंग एक बार में ही अगर थोड़ा डिफिकल्ट लेंगे तो थोड़ी प्रॉब्लम होगी, बच्चों को थोड़ा दिक्कत होता है, मैंने देखा है. ठीक है, चलो ये मैंने ऑब्जेक्ट ले लिया, तो ऑब्जेक्ट हम लोग ले लेते हैं, इसका जो बेस है उसको ए ले लेते हैं और इसका जो टॉप पोजिशन है उसको बी ले लेते हैं. और इसके बेस से हम लोग क्या करते हैं, एक लाइन खींच देते हैं, हॉरिजेंटल लाइन. ऑलवेज की जरूरत नहीं है बट फिर भी खींच देते हैं, क्या दिक्कत है, अगर नहीं खींचने का मन है तो छोड़ दीजिए, है ना, वो रिफरेंस के लिए हम लोग को लेना होता है. मैं आपको ये एक्चुअली इमेज फॉर्मेशन के द्वारा ये बताना चाहता हूं कि आप लोग किसी भी तरह के ऑब्जेक्ट का इमेज को ट्रेस करना सीखो. ठीक है,
सिर्फ रटना नहीं है, ट्रेस करना है। तो एक काम करते हैं, इसको ऐसे पढ़ते हैं ना कि एक साथ में ना एक बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट भी हम लोग एक साथ में न्यूमेरिकल का भी एक कॉन्सेप्ट हम लोग को गेन हो जाए, ध्यान से समझना। चलो देखो, सो हमें दो पॉइंट मिला, एक यहाँ पे मिला ए और यहाँ पे मिला एक पॉइंट बी, और मैंने अभी आपको पॉइंट की वजह से एक इमेज को ट्रेस करते हुए दिखाया। तो एक पॉइंट से आप कितना भी इमेज ले सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है, मतलब कितना भी रे ले सकते हो, आई एम सॉरी, कितना भी रे ले सकते हो। चलो ठीक है, तो ले ले कुछ रे। चलो यहाँ से सबसे पहले, यहाँ से जो शायद हमने पहले किया था, ठीक है, पहले क्या किया था हमने, यहाँ से एक परपेंडिकुलर रे ले लिया और यहाँ से एक इंक्लाइन रे ले लिया, दो रे लेंगे तो उधर हमें एक पॉइंट मिल जाएगा। समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? देखो, एक सबसे पहले क्या करो, परपेंडिकुलर रे ले लो, सबसे आसानी होगी, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट इंसिडेंट रे है फॉर पॉइंट बी, सो यहाँ से हमारा लाइट रिफ्लेक्ट हो जाएगा और एक रे हम इसके पीछे क्या करेंगे, प्रोड्यूस कर लेंगे। ओके, यहाँ से हम नीचे भी ले सकते हैं और ऊपर भी ले सकते हैं, देख कहीं भी ले सकते हैं, क्योंकि नीचे ऑलरेडी है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड डायग्राम हो जाएगा, इसलिए हम लोग ऊपर ले लेते हैं एक रे ले लिया यहाँ पे इंसिडेंट रे। जैसे ही ये रे यहाँ आएगा, हम लोग क्या करेंगे, एक नॉर्मल को ड्रॉ करेंगे, ये हमारा आ जाएगा एंगल ऑफ इंसिडेंट आई वन, और यहाँ से हम लोग क्या करेंगे, एक रिफ्लेक्टेड रे को ट्रेस करेंगे, दिस इज आर आर वन, ओके, एंड दिस इज एन वन, और ये हमारा हो जाएगा आई आर वन, इसलिए ये थीटा हमारा कितना हो जाएगा आर वन, सो दैट एंगल आई वन मस्ट बी इक्वल टू एंगल आर वन, ठीक है। और आपको पता है कि आप इसको क्या करोगे, पीछे की तरफ ट्रेस करोगे और यहाँ पे आपको आ जाएगा ये पॉइंट बी डैश, ठीक है, कोई दिक्कत है नहीं है ना। चलिए उसी तरीके से यहाँ से हम लोग फिर से एक लाइट रे ले लेंगे इस तरीके से, है ना, और ये वापस से क्या हो जाएगा, रिट्रेस हो जाएगा यहाँ पे, तो इसको हम ले लिया कि इन्वर्टेड रे टू, ठीक है, और इस पे सारा हमारा क्या हो जाएगा, सेम हो जाएगा। सो जो हमारा इन्वर्टेड रे, सॉरी, जो हमारा इंसिडेंट रे है वही हमारा रिफ्लेक्टेड रे, वही हमारा नॉर्मल हो जाएगा, इसको आप पीछे की तरफ प्रोड्यूस कर लो, है ना। और यहाँ से एक और है, ये हमने इसमें, ये हमारा रे वन था, ये रे टू था, ठीक है, ये हमारा रे नंबर थ्री है, और एक और रे हम लोग ले लेते हैं रे नंबर फोर, ये यहाँ पे इंसिडेंट करेगा, ठीक है, ये हमारा एंगल बनेगा यहाँ पे कितना, आई टू ले लिया, चूंकि इसमें तो आई और आर, ये इसमें कितना है, एंगल आई इज इक्वल टू एंगल आर इज इक्वल टू जीरो, यहाँ भी देखो एंगल आई इज इक्वल टू एंगल आर इज इक्वल टू जीरो, तो इन दोनों की बात नहीं कर रहे, यहाँ आई टू होगा और उतना ही हमारा आर टू भी होगा, ठीक है, उतना ही हमारा क्या होगा, आर टू भी होगा, और यहाँ पे एंगल आई टू मस्ट बी इक्वल टू एंगल आर टू हो जाएगा, और यहाँ पे आप इसको क्या करो, पीछे की तरफ प्रोड्यूस करो, फिर आपको मिलेगा यहाँ पे ए डैश। अब आप क्या करोगे, इस ए डैश और ए को ज्वाइन कर दोगे, ठीक है, ये होगा आपका वर्चुअल इमेज। यहाँ पे अगर इसका, इसको बोलेंगे हम हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट और इसको बोलेंगे हाइट ऑफ इमेज, और प्लेन मिरर के लिए, ठीक है, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट मस्ट बी इक्वल टू हाइट ऑफ इमेज, मतलब इक्वल इमेज बनता है ये, अगर हम इमेज का प्रॉपर्टी लिखें यहाँ पे, ठीक है, तो इमेज का पहला प्रॉपर्टी होगा इक्वल इमेज, ओके। सेकेंड पॉइंट, अगर हम यहाँ से यहाँ के डिस्टेंस को यू ले लेते हैं और यहाँ से यहाँ के डिस्टेंस को वी ले लेते हैं, ठीक है, सो सेकेंड जो प्रॉपर्टी है ये फुलफिल होगा, यू इज इक्वल टू वी आएगा, ठीक है। थर्ड जो हमारा प्रॉपर्टी होगा, ठीक, कि हमारा जो इमेज है, ठीक, वो क्या है, वो इरेक्ट है, सीधा है ना, तो अगर इसका हम लोग मैग्निफिकेशन निकालेंगे तो एम बराबर क्या हो जाएगा, हाइट ऑफ इमेज अपॉन हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट, और ये कितना आएगा, इसका वैल्यू वन आएगा, और देखो ये भी हमारा पॉजिटिव है, अगर ऊपर वाले डायरेक्शन को हम लोग पॉजिटिव लेंगे तो ये भी हमारा क्या आएगा, पॉजिटिव आएगा, यानी कि मैग्निफिकेशन हमेशा इसका क्या आएगा, प्लस वन आएगा, ठीक है।
चलिए, यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। ये हमने लिया ऑब्जेक्ट को सीधा। अब पॉइंट ये है कि अगर हम ऑब्जेक्ट को थोड़ा सा टेढ़ा लेंगे, ठीक है हमारा यही, उसमें हम आपको सिर्फ डायग्राम बताएंगे, ये प्रॉपर्टीज आप लोग ऑलरेडी अंडरस्टूड है, ये प्रॉपर्टीज इसलिए आपको बताया गया हो ताकि आप इसको समझें, कभी कंफ्यूजन नहीं हो, ठीक। सो जब किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आप सीधा ना लेके टेढ़ा लेंगे तब क्या होगा, ठीक। जैसे यहाँ पे सेम आपने मिरर ले लिया, ठीक है, और इस बार हमने क्या किया, ऑब्जेक्ट को सीधा ना लेके टेढ़ा ले लिया, ठीक है, इस तरीके से। मान लो ये ए हो गया और ये बी हो गया, सेम चीज करो आप, कुछ भी चेंज नहीं होगा इसमें, ठीक है। देखो यहां से पहला रे परपेंडिकुलर लिया, ठीक है, तो ये वापस आ जाएगा, ठीक, और इसको हम लोग क्या करेंगे, बैकवर्ड प्रोड्यूस कर देंगे, ठीक। यहाँ से दूसरा ले एज इट इज, ठीक है, यहाँ लेंगे नॉर्मल आएगा, यहाँ से ये रिफ्लेक्ट होगा, है ना। तो ये जो हमारा जाएगा, हमारा ये यहाँ पे बी डैश पे इसको कट करेगा, कुछ भी आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना, जैसे आपने पेन के लिए किया वैसा ही, फिर इसके लिए भी वैसा ही लीजिए, एक लीजिए सीधा, ये वापस चला जाएगा, और इसको आप पीछे क्या कीजिए, प्रोड्यूस कर दीजिए, ठीक है। ये हो गया रे नंबर वन। अब यहाँ से दूसरा रे लीजिए, लीनियर लीजिए, यहाँ से आप इसको प्रोड्यूस करेंगे, तो ये फिर आपका यहाँ आएगा और यहाँ पे कहीं पे आपका ए डैश पे कटेगा, ठीक है। फिर आप क्या करेंगे, ए और ए डैश को यहाँ पे मिला देंगे और ये आपका इमेज हो जाएगा, ठीक है, ऑलमोस्ट सेम आएगा। मैं बोर्ड पे बना रहा हूँ, थोड़ा सा डायग्राम इधर उधर हो सकता है, बट अगर आप पेपर एंड पेंसिल यूज करेंगे तो आपको सेम इमेजेस आएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। इसी तरीके से इसी चीज में लेटरल इन्वर्जन का भी कॉन्सेप्ट आता है, जैसे मान लो ये पी लिखा होता, ठीक है, तो देखो इसका इमेज यहाँ पे बनता, इसका इमेज यहाँ पे बनता, इसका इमेज यहाँ पे बनता, तो ये जो आपको पी दिखता वो कुछ ऐसा दिखता, है ना, इसको बोलते हैं लैटरल इन्वर्जन, ठीक है। सो अल्फाबेट जितना भी है आपका किसमें इंग्लिश में, उसमें लैटरल इन्वर्जन सबका नहीं हो पाता है, क्योंकि ओ हो गया, आई हो गया, एम हो गया, इसको लैटरली इन्वर्ट करने के बाद भी आपको सेम इमेज दिखता है। सो लैटरल इन्वर्जन क्या है, लैटरल इन्वर्जन एक लाइट का फिनोमेना है जिसमें कि हमें जो इमेज दिखता है वो जस्ट अपोजिट दिखता है, ठीक है। सो मैं इमेज फॉर्म नहीं करूंगा, बस आपको बता देता हूँ कि लैटरल इन्वर्जन होता कैसे है। जैसे अगर आपको मान लो कि आपने कोई अल्फाबेट लिया के, ठीक है, तो देखो ये अगर एक्स डिस्टेंस पे है तो यहाँ इसका इमेज एक्स पे बनेगा, और ये अगर मान लो वाई डिस्टेंस पे है तो इसका इमेज यहाँ पे वाई पे पड़ेगा, ठीक है, तो इसका जो इमेज है वो कुछ आपका ऐसा आएगा, ठीक है, मतलब जो इमेज है आपका कैसा आएगा, जस्ट उल्टा आएगा, लेटरल इन्वर्जन। यही रीजन है कि एम्बुलेंस जो अपने आगे एम्बुलेंस लिखता है, ठीक है, वो लेटरल इन्वर्टेड करके लिखता है ताकि आपको जो उसका इमेज दिखे वो सीधा दिखे, ठीक है। देखिए इतना कुछ बताने के पीछे मेरा ऑब्जेक्टिव यह है कि आपको, ठीक है, इमेज ड्रॉ करना आना चाहिए। सो ये था हमारा रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट थ्रू प्लेन मिरर्स, ठीक है। अभी हम लोग दो मिरर्स वाला केस करेंगे, जो नेक्स्ट लेक्चर होगा आपका उसमें होगा रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट थ्रू टू मिरर्स एट डिफरेंट एंगल्स, तो ठीक है। सो उसको भी अच्छे से कीजिएगा। आपको ये जानना बहुत जरूरी है कि इमेज फॉर्म कैसे होता है, इमेज फॉर्म एटलीस्ट दो रेज चाहिए, ठीक है, दोनों रेज का इंसिडेंट एंड दो रेज का इंसिडेंट एंड रिफ्लेक्टेड को प्रॉपरली ड्रॉ कीजिए, ठीक है। अगर उसको पीछे प्रोड्यूस करेंगे, वर्चुअल इमेजेस को वर्चुअल रेज को मिलाएंगे, आपको डेफिनेटली इमेज मिलेगा। सो इमेज फॉर्मेशन इज वेरी इजी, इसको सीखना बहुत जरूरी है, रखना कुछ नहीं है, ताकि आपको फर्दर फिर काम आए, ठीक है। सो हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए डिफरेंट इमेज फॉर्मेशन को। अगले लेक्चर में मिलते हैं, जहाँ पे हम लोग दो प्लेन मिरर से क्या करेंगे, इमेजेस बनाएंगे और कुछ न्यूमेरिकल्स करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए बाय बाय।